गाइस आज हम टेस्ट कर रहे हैं अपना नया वॉशर। वो मेरा मुंह धो दो। गाइस ये हमारे अभी गोलियान दुकान के मालिक। ये देखिए प्रेशर कैसा है। वो तो चौड़ा हो जाएगा। टायर तक जा रहा नहीं जा रहा। कुल में तो मारना है। लगातार मारना। अरे दो दी।